बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एलईडी टीवी के रिमोट के साथ अक्सर ये प्रॉब्लम आ जाती है कि इसका पावर बटन काम करना छोड़ जाता है। तो एलईडी का अगर पावर बटन काम करना छोड़ जाए और एलईडी पावर बटन से ऑन ना हो तो हम किस दूसरे बटन से एलईडी को ऑन कर सकते हैं। चलिए हम प्रैक्टिकल आपको दिखाते हैं। ये देखें दोस्तों, एलईडी का स्विच हमने लगा दिया है और ये पावर बटन से ऑन नहीं हो रही। ठीक है, अभी आपके सामने हम इसे दूसरे बटन से ऑन करते हैं। ये जो चैनल अप डाउन करने वाला बटन है, इससे भी आप एलईडी को ऑन कर सकते हैं। ये आप लोगों के सामने है, ये देख सकते हैं कि एलईडी जो है वो ऑन हो चुकी है। ये चैनल आगे करने वाला, ये चैनल पीछे करने वाला, इस बटन में से कोई एक बटन दबाएंगे तो एलईडी ऑन हो जाएगी।